प्रत्याशियों ने पूरी दिसंबर को होने वाले त्रिस्तरिय पंचायत चुनाफ को लेकर प्रत्याशियों ने पूरी ताकत जोक दी है मतदान होने में महज अब कुछ दिन ही बाकी है जिसे लेकर हर उम्मीद्वार अब मतदाताओं से एक बार मिलकर अपना वोट सुरक्षित करने की कोशिश में लगा हुआ है जिसे लेकर सभी प्रत्याशियों के द्वारा अपने अपने च्षेतर में जनसंपर्क अभियान चलाकर उरे दमखम के साथ प्रचार प्रसार में लगे हुए है इसी क्रम में रहुई प्रकंड के अंबा पंचायत से मुखिया प्रत्याशी आदित्य प्रतिभा सिन्हा के समर्थन में कई जगह उनके निवेदक जिवेश मुखिया व शमर्थकों ने जनसंपर्क अभियान चलाकर वोट देने की अपील किया मुखिया प्रत्याशी आदित्य प्रतिभा सिन्हा ने अपने सुनिष्चित जीत का दावा किया जन्ता का आशिरवाद मिला तो जीत के बाद पूरे लगन से बचे हुए कार्य को पूरा करूंगी वहीं प्रतिनिधी जीवेश यादव अंबा पंचायत के मतदाताओं से घर-घर संपर्क कर रहे हैं जीवेश यादव कहना है कि पिछले पांच वर्षों में विकास करने का काम किया है और जीतने के बाद शेत्र का बढ़ चड़ कर विकास करेंगे मैं 24 घंटे पंचायत में उपलब्ध रहा जो कि इससे पहले कोई भी मुखिया ऐसा नहीं करते थे हमको तो यहीं लाग रहा है कि हम भारीं बहुमत से जीतूंगी क्या अपिल करते हैं और तो को जमात है और अरत लोग भी साथ दे रहे हैं बहुत कि अधिकार उनका मैं दिलाओंगी बचे विकास काम किस तरह से करेंगे जो पचिया है पूरी लगन से करूंगी क्या लग रहा है घूम रहे हैं तो यहीं लगड़ा है कि मैं जीतूंगी अच्छा बहुमत से किस तरह का लगड़ा है आपते खत देखें यह मेरा जो पंचायत है ग्राम पंचायत conservative अ मेरी पत्नि अधितपर व सिर्ण के सा नंथूय पूरे पंचायत में परती गाऊं परती दीन इधर भुर रहे हैं पूरा जनून हजूम मेरे साथ है जिसमें यूबा साथी भी है भुजूर्ग लोग का असिरबाद है माता बहनों का भी प्यार आवशने है कि पूरा हुजूम के साथ मेरे साथ है और पुर्ण बहमत से करीब 1000 से उपर मतों से विजय पराप्त करेंगे यह मेरा बादा है इसल बोलाते हैं लेकिन पूरा हजूम के साथ उमर पड़ते हैं जिसमें सभी लोग यूबा बुजूर्ग माता बहने सभी लोग मेरे साथ है इतना हुजूम है जो आप लोग हम लोग आकलन में कर सकते हैं बोट्रों के लिए बहुत अच्छा संदेश है कि यह व्यक्ति जो है पत्नी के साथ मिलकर बहुत अच्छा से सुख सांती एवं सुख दुख में साथ दिया है अच्छोब सो घंटा पंचायत में उपलब्ध रहा है जो कि आए तक ऐसा कोई मुख्या नहीं करते थे पूर्व के लोग झाल